तो हेलो गाइस, वेलकम बैक। जैसे मैं आपको दिखा रहा था गाइस कि पाइप में काला हो गया तो सिस्टम पूरा नया डालना पड़ा गाइस। हमको कंप्रेसर कंडेंसर पूरा डालना पड़ा सिस्टम। तो गाइस कूलिंग कॉइल भी डालना पड़ेगा, क्योंकि बिना कूलिंग कॉइल डालने की वजह से अगर वापस से कुछ प्रॉब्लम, थोड़ा भी मेटल अगर काला रहेगा गाइस तो वापस से पूरा सिस्टम काला कर देगा। तो गाइस अब हम इसका कूलिंग कॉइल रिप्लेस करके नया डालेंगे गाइस। उसके बाद हमारा पूरा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। आप वीडियो में बने रहिएगा इसके साथ। Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit from the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with this, don't even try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. सो गाइस, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इसमें क्रेटा गाड़ी में पाइप पूरा क्लीन किया, कंडेंसर, कंप्रेसर और कूलिंग कॉइल भी हमने लास्ट में आखिरी में डाल ही दिया गाइस। तो गाइस आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आए प्लीज़ शेयर कीजिएगा गाइस।